तो दोस्तों जैसा कि हम लोग आ गए हैं दूसरे ब्लॉग में, आज ही का है अपडेट। तो दोस्तों मैं विहान डीजे पे बताया था कि आया था और सेटअप रेडी हो रहा था, तो उनका सेटअप रेडी हो चुका है और साउंड चेक होने वाला है। तो चलिए उनका सेटअप दिखाते हैं किस तरह कंप्लीट होकर कितना अच्छा लग रहा है फोल्डिंग के साथ। तो चलिए दिखाते हैं आप लोगों को। तो फाइनली दोस्तों देखिए गाड़ी यही है, ऐसा गाड़ी हट चुकी है और फोल्डिंग खुल चुका है। और इनका सेटअप देखिए कप्तानगंज में लगा हुआ है। यही सेटअप है। और देखिए विक्की भाई भी अपना लगाया हुआ है, विक्की लाइट अपना बोर्ड। और इधर देखिए विहान डीजे उनका भी लगा हुआ है। तो चलिए साउंड टेस्टिंग आप लोग को दिखाते हैं इसका। और एक दिलकश